उत्तर प्रदेश में इन दिनों योगी सरकार अवैध अतिक्रमण पर ताबड़तोड़ एक्शन कर रही है। ताजा मामला पीएम मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी का है, जहां पुलिस लाइन से कचहरी रोड पर अतिक्रमण हटाने के लिए पुलिस और प्रशासन की टीम सड़क पर उतर गई है। 3 थानों की पुलिस समेत आरएएफ की टीम मौके पर पहुंच गई। इतना ही नहीं, दंगा नियंत्रण वाहन को भी बुलाया गया था। वाराणसी में कचहरी चौराहे से पुलिस लाइन तक अतिक्रमण हटाया गया। ये बुलडोजर एक्शन पक्की बाजार से लेकर गोलघर कचहरी चौराहा तक हुआ। करीब 300 मीटर के इलाके में प्रशासन का बुलडोजर चला। संदाहा चौराहे से कचहरी गोलघर चौराहे तक पहले स्थानीय लोगों को नोटिस देकर सूचित किया गया था। ये मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र भी माना जाता है।